dealer has got some great response, or as the writer, how do you see the response from the people and how excited are you? Looks like So I'm very excited that our film Raksha Bandhan is releasing today, and all that I really hope and pray for is that we get a lot of love from the audience and we all come together to celebrate this film like the festival that it is, and just a lot of love is what we're looking for. And what do you want to say about Akshay sir? We all know he's a great actor, but seeing him in this movie is something different that we are seeing. What do you want to say? How do you see him as an actor and as a player in Raksha Bandhan? See, Akshay sir has been always very inspiring because of all the hard work that he does. In this particular film, you know, you guys have heard him say that this is his best performance of his career. So it's very heartwarming, it's very humbling that we could be a part of this project which Akshay sir feels is his best performance. So I'm really looking forward to see how the audiences react to it. And you were Raksha Bandhan, so what's your plan for the Rajesh today? I think you are ready for the Raksha Bandhan, for the festival of the movie. What's your plan for tomorrow? So tomorrow, you know, basically my brother is not here in town. So obviously we'll do a video call and tie a video call Rakhi and go watch Raksha Bandhan with my entire family again. Thank you, sir. Hello. So what do you want to say about Raksha Bandhan? Trailer is looking fabulous. Fantastic. I think I'm a huge fan of Anand sir's work here all the time. So I'm really excited and looking forward to watching this film. And I think it's going to tug and pull at a lot of people's hearts. And what do you want to say about Akshay sir? I mean, what do you want to say about Akshay sir? Yeah, Akshay sir is Akshay sir, and to watch him as a brother, I think that will be something very new, you know, that heroism, that part of heroism. So yeah, I'm really looking forward to it, man. I think Raksha Bandhan festival se pehle ek emotion ka naam hai, so I think wo us emotion par film bani hai, na ki festival pe. Thank you so much. मुझे तो बहुत अच्छा लगा बिकॉज सबसे पहले तो इट्स अ फैमिली फिल्म एंड आई कम्प्लीटली बिलीव इन फैमिली वैल्यूज़ एंड ऑफ कोर्स आनंद सर मेरे फेवरेट हैं ही इज़ ऑलवेज मेड सच नाइस
family, I would say family and cultured films, right from Tanuvad's Manu till from Ranjana to today. So this is going to be something different. मैंने अक्षय सर के साथ काम किया था इन लक्ष्मी. सो दिस इज़ उनको इस अवतार में देख के पहली बार बहुत अच्छा लग रहा है. एंड या सो लुकिंग फॉरवर्ड एंड ऑल द वेरी बेस्ट. थैंक यू सो मच. आजा आजा वैभव हो गया आजा. बिल्कुल रियली लुकिंग फॉरवर्ड टू द फिल्म. ट्रेलर देख के ही बहुत ही ज़्यादा इमोशनल वाइब्स हैं एंड आई होप आई एम रियली लुकिंग फॉरवर्ड टू सी द फिल्म. जी सर बहुत ही करेक्ट टाइमिंग है फिल्म की कि बहुत ही करेक्ट दिन रिलीज़ हो रही है. और इनफैक्ट मेरी सिस्टर भी दिल्ली से आई हुई है तो हाँ मैं कल उसके साथ दोबारा देखने जा रहा हूँ फिल्म. सो हाँ जी सर अक्षय सर तो मतलब मैंने उनके साथ काम किया था तरंगी रे में. आई हैव जस्ट बीन इन ऑ ऑफ हिम एंड लर्निंग फ्रॉम हिम एंड डिफरेंट काइंड ऑफ रोल्स दैट ही डज द वे ही डज ड्रामा एंड वे ही डज एक्शन एंड कॉमेडी. सो लेट्स सी ही सरप्राइजेस अस. सो इस वाले में देखते हैं सर ने क्या किया. थैंक यू थैंक यू. क्या हाल है भाई? कैसे सर? सब बढ़िया. बस बढ़िया सर. भाई रक्षाबंधन का दिन है और मैं पूरे भारत को पूरे विश्व को इसकी बहुत सारी शुभकामनाएं देता हूं और रक्षाबंधन की बहुत सारी सफलता के लिए मैं प्रार्थना करता हूं. समय आजकल बहुत टेढ़ा मेढ़ा चल रहा है और ईश्वर से प्रार्थना है कि रक्षाबंधन का दौर फिल्म लाइन की रक्षा करे और ये फिल्म बहुत बड़ी हिट हो. धन्यवाद. थैंक यू वेरी मच. Thank you so much. Thank you. सब बहुत कमाल. मैं ट्रेलर को देख के इतना इमोशनल हो चुका हूँ सीरियसली. एंड इट्स अ ब्यूटीफुल फिल्म. तो मैं तो देखने आया हूँ. मैं तो वो करता हूँ कि सारे के सारे जितने भी हैं प्लीज़ आप सिनेमा हॉल में जाके देखो. वेरी इमोशनल फिल्म. और ये कभी होता था ना बहुत पहले ऐसी फिल्में बनती थी यार पारिवारिक फिल्में तो ये उनमें से एक है. सो आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू इट. हाँ बहुत अच्छा रिस्पांस आ रहा गुड लक जेरी का यार. मतलब ओवरवेल्म वाली फीलिंग है कि लोगों ने टिम्मी को बहुत प्यार दिया है. और भी दो क्योंकि वो तो अब है वो हॉटस्टार पे है. प्लीज़ आप उसको देखो और वापस देखो क्योंकि उसका रीवॉच वो है कि वो उसको बार बार आप देख सकते हो. बहुत ही फन फिल्म है. सो या थैंक यू थैंक यू थैंक यू.
जब फिल्म देखेंगे तो आप ये रियलाइज़ करेंगे कि ये फिल्म एक बहुत ब्यूटीफुल कनेक्ट है फैमिलीज़ के साथ। और आज मैं अपने डैडी को लेकर आया हूँ जो मेरे गुरु रहे हैं, मेरी मम्मी के साथ आया हूँ बिकॉज दे ऑल्सो वॉन्टेड टू सी द फिल्म। तो एक फैमिली फिल्म बहुत टाइम के बाद आई है, एक फेस्टिवल पे आ रही है, तो एक अलग ही माहौल है। कोविड के बाद आज जो मूड बना है, व्हाट यू हैव टू से सुन? Nothing, I just have to say that it's a wonderful film. I've seen the film. I am sure it's going to do very well at the box office. It's a blockbuster film. It's an emotional journey of a family. And to sum up in one line, beti bachao, beti padhao is such a big message. Jab aap film dekhenge to aapko samajh mein aayega ki main kya keh rahi hu. And it's an amazing, amazing, so amazing film. We are very happy to be associated with the film and Jai Mata Di, Lex Rock. अभी रक्षाबंधन नहीं है तो ये थोड़ा विजुअल हो जाए। आ जाओ इधर ही देखिए। हां इधर देखिए, रुक गया भूमि में। इधर से देखिएगा, इस साइड से देखिएगा। भूमि जी इधर, भूमि जी राइट पे इधर। You know, it is a pure family entertainer. We are releasing tomorrow on Raksha Bandhan, and I feel after so long, purely speaking as an audience, not somebody who's attached to the film, I was waiting for a film that I could go watch with my entire family. You know, आप एक छोटे बच्चे से लेके अपनी दादी नानी सबके साथ जाके फिल्म देख सकते हो। और पता है जब मैंने रक्षाबंधन फर्स्ट टाइम देखी थी, मैं आनंद सर को कहा था जब ठंड में आप गुलाब जामुन खाते हो कैसी फीलिंग आती है, ये फिल्म वो फीलिंग है। इट इज़ सो वॉर्म, इट इज़ फुल ऑफ लव एंड इट हैज़ ऑल एस्पेक्ट्स इन इट। यू नो, भाई बहनों का प्यार, मेरी अक्षय सर की लव स्टोरी, बहुत सारा इमोशन। तो प्लीज़ जाके देखिए, आई प्रॉमिस यू आर गोना हैव अ ग्रेट टाइम। अक्षय सर की और आपकी बात करें, जब भी मूवी आती है काफ़ी एंटरटेन होती है और ऑडियंस लव्ड इट। यार मतलब यू नो द बेस्ट थिंग इज 5 years अगो ऑन द सेम डे टॉयलेट एक प्रेम कथा हैड रिलीज। सो फॉर मी माय सेकंड फिल्म इट्स लिटरली लाइक यू नो वी आर हमारी एक जर्नी कंप्लीट हो रही है। आफ्टर 5 years वी बोथ हैव कम टुगेदर एंड कोइंसिडेंटली सेम डेट पे रिलीज हो रही है फिल्म। सो आई रियली होप कि जिस तरीके का प्यार हमारी फर्स्ट फिल्म को मिला था, इस फिल्म को भी उससे ज़्यादा मिले। यही कि जाके देखो यार, बहुत मज़ा आएगा। इट्स अ फेस्टिवल, आ फिल्म इज़ अबाउट सेलिब्रेटिंग यू नो फैमिली रिलेशनशिप्स, इट्स अबाउट रिटर्निंग टू फीलिंग्स। और हमारी फिल्म एक आपको फेस्टिवल का ही माहौल देगी, तो आपका त्यौहार आप हमारे साथ मनाइए। या थैंक यू।
My brother to ran away. My husband also ran away. Come here. It's your film. It's, come here. Send it. Just send it. कैसा भाई है मेरा? रक्षाबंधन है बोलिए. अरे निश्चिंत रक्षाबंधन के कमियो. आइए आपसे पूछूँ. मैं पहले तो कल रक्षाबंधन है. जी. भाई की मूवी कितनी स्पेशल हो जाती है जानना चाहूँगा. इस फिल्म में ये फिल्म मेरे लिए बहुत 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 स्पेशल है. एक तो आनंद राय सर ने जिस तरह से मेरे भाई को सपोर्ट किया इस साल उन्हीं के वजह से ही इज़ गॉट द बेस्ट कोरियोग्राफर आईफा फॉर चकाचक फॉर अतरंगी रे. या सो एंड ये रक्षाबंधन भी यू नो इट्स इट्स वेरी वेरी स्पेशल बिकॉज ये आनंद सर की फिल्म है और एक तरह से देखा जाए तो मेरे दो भाई इसमें हैं. एक अक्षय जो मुझे अभी हम 30 साल बाद वापस से रिकनेक्ट हुए और इट फील्स सो गुड दैट नथिंग हैज चेंज. ऐसा लगता है कि वो 30 साल बीच में हुए ही नहीं. तो मेरे लिए ये फिल्म बहुत खास है. एक तो आनंद राय सर की फिल्म है जिनके लिए आई हैव द ह्यूज द मैक्सिमम रिस्पेक्ट एज अ मेकर एज अ ह्यूमन बीइंग मोर देन एनीथिंग एज कितने अच्छे इंसान हैं. और मेरे भाई की फिल्म है उसके लिए बहुत स्पेशल है. अक्षय की फिल्म है, अक्षय जी की फिल्म है और बहुत स्पेशल है. और ख़ासकर ये फिल्म का नाम है रक्षाबंधन. ये भाई बहन के बॉन्ड के ऊपर है और ये कल रिलीज़ हो रही है 11 तारीख को. तो इट्स वेरी वेरी स्पेशल. रक्षाबंधन भी आपका क्या प्लान है रक्षाबंधन? वी ऑल नो यू आर बिजी विद द शूटिंग और अभी तो काफ़ी इंटरेस्टिंग पार्ट चल रहा है. तू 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 उसके बारे में जय राजन शाही एक्सीडेंट यार मैंने पहले भी बताया ना कि राजन शाही अपने स्क्रिप्ट को ऐसे गार्ड करते हैं जैसे कि शायद कोई CBI ऑफिस में भी इतना मतलब टॉप सीक्रेट गार्ड नहीं होता होगा. हम लोग को एक्टर्स को भी नहीं पता होता कि आगे क्या होने वाला जब तक एपिसोड्स एक एपिसोड तक का आता है और वहीं तक का हमें पता होता है. तो हाँ कल भी शूटिंग कर रही हूँ लेकिन फिर मैं ये रही मेरी मुक्कू मुक्कू चली गई. अब चलता है सिर्फ एक दिन के लिए आई है. हाँ नहीं नहीं अरे रुक कंटिन्यू ना हम डॉक्टर आइए ना आ जा कम आ जा बेटा. आप बताइए रक्षाबंधन कैसे लगा ट्रेलर आपको? बहुत ही अच्छा लगा. दैट इज़ द रीज़न कि मैं आज अपनी मॉम के साथ आई हूँ फॉर द ट्रेलर लॉन्च फॉर द मूवी एंड इट वॉज अमेजिंग एंड आई फाइनली गेट टू मीट रूपाली मैम. कुछ फ्रेंड्स फैमिली बन जाते हैं और ये एक है मतलब बा नहीं आ पाई बेचारी उनकी आज तबीयत गड़बड़ है वो थोड़ा सा बुखार है नहीं तो बा भी होती हमारे साथ यहाँ पर. रक्षाबंधन भी है क्या क्या प्लान है? रक्षाबंधन के दिन तो बस वही प्लान होता है भाई के साथ थोड़ा वक्त बिताए और वो हमें बहुत पैम्पर करेगा. एक दिन होता है जहाँ पर वो हमें पैम्पर करता है. रक्षाबंधन रोज भी मनाई जाती है. मेरा भाई तो कल शूटिंग करा है शुक्र भगवान का ही भगवान करे कि रोज शूटिंग करता रहे उसे टाइम ही ना मेरा मुझसे मिलने का. तू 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 और रात को मिलूंगी मैं उसे शूटिंग पैकअप करके. यस एक्सीडेंट हो चुका है. आपको क्या लगता है जो डायरेक्टर है उनके बारे में क्या कहना चाहोगे? हमेशा ऑडियंस को एक अलग मैसेज आता है अलग टर्निंग ट्विस्ट आता है उनके बारे में थोड़ा बता. अनुपमा इज अ शो जहाँ पर कुछ ना कुछ नई चीज़ें होती रहती है. ऑल्सो बिकॉज दे हैव द ग्रेट रूपाली गांगुली विद देम उनको कोई भी सीन दो वो किल कर देती है हमेशा की तरह. तो इस बार भी जो उनको सिनेरियो दिया है शी इज एब्सोल्युटली नेलिंग इट. थैंक यू थैंक यू. ये पता नहीं आप बताएं. मैं तो चाहती हूँ आ जाए लेकिन आज कितना ट्रैफिक है बाहर. बहुत मैं मेट्रो पकड़ के आई हूँ. हाँ ऐसे ऐसे सेंटर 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 सें
क्या कहना चाहोगे? वेल आई थिंक बहुत ही एक अच्छे मौके पर ये फिल्म रिलीज हो रही है. बहुत टाइम से हमने हिंदी फिल्म्स में कोई एक भाई और बहन के सेंटिमेंट की मूवी नहीं देखी है. सो इट्स समथिंग दैट आई एम वेरी वेरी एक्साइटेड अबाउट एंड यू नो एवरीवन इज इन द रक्षाबंधन स्पिरिट. सो आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू इट. एंड व्हाट डू यू वांट टू से अबाउट अस सर, बिकॉज़ वी ऑलवेज व्हेनेवर इट कम्स टू कोई भी ऐसी पारिवारिक मूवी होती है काफी अट्रैक्टिव परफॉर्मेंस देती है, उनके बारे में क्या कहना चाहोगे? I think Akshay sir is an all-rounder. He's all, I mean, he can do any kind of a role with conviction, and I think that's why we all respect him so much. He's given some beautiful movies to the industry, so we're all very proud of him as an industry, and I'm sure even with Raksha Bandhan he's going to hit it out of the park. Yeah, and tomorrow Raksha Bandhan is also there. What's your plan for tomorrow? Well, my brother is back in Delhi, so I'm going to be here with my sister. I'm going to tie Rakhi to my sister. And of course, speak to my family, and I'll just enjoy the festival. Yeah, I just finished shooting for my South film with Nagarjuna, which is releasing in October. I'm looking forward to that. And there's another Hindi film that's releasing next year. So yes, yeah. Thank you, guys. Sorry. Bye.
Let's do the bites. Let's do the bites. All four. आई एम तो एक्सट्रीमली एक्साइटेड और मैं चाहती हूँ कि आप सब हमारी फिल्म देखें और हम सब लोगों को बहुत प्यार दें. हम बहुत बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हैं, नर्वस है और भी बहुत सारे इमोशंस आ रहे हैं साथ में. प्लीज़ डू गिव अस ऑल द लव एंड आई होप आप सबको बहुत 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 पसंद आए. बहुत ही खूबसूरत जर्नी रही है, बहुत ही खूबसूरत जर्नी रही है और हमने पूरा का पूरा टाइम बहुत ही खुशी से, प्यार से खाना खाते हुए, गेम्स खेलते हुए बिताया है. अगर आप सोशल मीडिया पे अपडेटेड हैं तो आप देख रहे होंगे हम लूडोज़ खेल रहे हैं या कुछ ना कुछ गेम्स खेल रहे हैं, शॉपिंग कर रहे हैं, तो बहुत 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 ही प्यार भरा मोमेंट है. जैसे आप हमारी ट्रेलर्स में देख सकते हैं वैसे ही रियल लाइफ में भी हम बहुत एंजॉय कर रहे हैं. एंड मैं बस बहुत ओवरवेल्म फील कर रही हूँ एंड आई जस्ट विश ऑल द वेरी बेस्ट टू ऑल ऑफ देम एंड एवरीबॉडी. एंड प्लीज़ जाइएगा मूवी देखने कल और बहुत ही प्यार से दिल से ये मूवी बनाएंगे. तो कल रक्षाबंधन अपनी बहनों के साथ सेलिब्रेट करिए हमारी मूवी देख के. बहनों भाइयों पूरी फैमिली के साथ जाओ, एक दो नहीं मतलब 12-15 ऐसे बड़ी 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 फैमिली मिल के जाओ. हाँ एक आर्टिस्ट का सपना होता है कि उनको अपॉर्चुनिटी मिले अच्छे अच्छे डायरेक्टर्स के साथ काम करने के लिए और आई फील रियली रियली फॉर्चुनेट दैट आई गॉट दिस अपॉर्चुनिटी. आनंद सर के साथ काम करना हैज बीन क्वाइट अ बॉल फॉर मी. अक्षय सर के साथ काम करना, अभी आप फिल्म जब जाएंगे अंदर देखेंगे फिर बाहर आएंगे फिर जब आप और सवाल करेंगे तो आपको और विस्तार में बता पाऊँगी, क्योंकि जितनी ये फिल्म खूबसूरत है उतना ही ऑफसेट हम सबका रिश्ता भी और हमारे भाई आई थिंक आ चुके हैं. यस यस अक्षय सर प्लीज चेयर हिम अप, चेयर अप फॉर हिम. अक्षय सर नहीं है, आप चारों चारों इधर आ
Thank you.